नमस्कार दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करते हैं हर एक मेडिसिन की बेसिक जानकारी। इतना तो पता ही होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी इंट्रो के। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टोरेक्स कफ सिरप के बारे में। टोरेक्स खांसी सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसके इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक और विंड पाइप में बलगम को पतला करता है जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। इस दवा से बहती नाक, आँखों में पानी, छींक, गले की जलन जैसे एलर्जी के लक्षण से भी राहत देता है। अब हम बात करते हैं इसके इसके कंपोनेंट्स के बारे में। इसमें डाइफेंड्रामाइन 12.5 mg बाई 5 ml, अमोनियम क्लोराइड 1 to 5 mg बाई 5 ml प्लस टेरपाइन हाइड्रेट 7.5 mg बाई 5 ml प्लस सोडियम साइट्रेट 55 mg बाई 5 ml। ये टोरक्यू फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा बनाया गया है। हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। टोरेक्स खांसी सिरप गाढ़े म्यूकस को पतला करके खांसी से राहत देता है और खांसी को दूर करता है। यह खांसी की फ्रीक्वेंसी को कम करता है और आपको बेहतर महसूस करवाता है। टोरेक्स खांसी सिरप एलर्जी के लक्षणों जैसे आँखों में पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में जलन आदि से भी राहत देता है। लक्षणों से आराम पाने के लिए यह दवा के साथ साथ पर्याप्त मात्रा में गुनगुना पानी पिए और गर्म नमकीन पानी के साथ गरारे करें, जिसे हम लोग बोलते हैं गलाले करें। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में निजी डॉक्टर से सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो आप निजी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। इसकी कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हैं जैसे मिचली आना, उल्टी, पेट दर्द, नींद आना, चक्कर आना, मस्तिष्क या शारीरिक गतिविधियों के तालमेल में दिक्कत, श्वसन तंत्र में गाढ़ा स्त्राव या एलर्जी रिएक्शन। बात करते हैं टोरेक्स सिरप किस प्रकार काम करता है। टोरेक्स खांसी सिरप 4 दवाओं का कॉम्बिनेशन डाइफेंड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड, टेरपिन हाइड्रेट एंड सोडियम हाइड्रेट जो खांसी से राहत देता है। ड्रिफाफाइमाइन एंड एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आँख से पानी गिरना एवं छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। अमोनियम क्लोराइड और टेरपाइन हाइड्रेट एक्सीपेट्रेट जो बलगम, कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और वायु मार्ग से निकालने में मदद करता है। बात करते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करें। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने निजी डॉक्टर से सलाह लें। इस्तेमाल करने के पहले लेवल की जांच कर लें। इसे मापने वाले कप से मापें और फिर पिएं। इस्तेमाल करने के पहले अच्छी तरह से हिलाएं। टोरेक्स खांसी सिरप को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और ऐसे ही हेल्थ टिप्स के बारे में और भी जानने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। थैंक यू।